आज मैं बनाने वाला हूँ डोमिनो से जंगल सफारी। मैंने मनाया है जंगल सफारी। मैं गया था जंगल सफारी। मैंने सब एनिमल्स के हाउस देखे थे। एक का हाउस देखा था पांडा का, फॉक्स का, ज़ेब्रा का, हिप्पोपोटेमस का, टाइगर का। और देखो ये लेपर्ड शिकार कर रहा है, उसकी पूंछ कट गई है और ये यहाँ पे सेफ है, इसको कोई नहीं खा सकता, इसलिए ये दोनों यहाँ पे सेफ है। और देखो ये यहाँ पे गाड़ी चला रहा है और ये बंदर ट्री पे चढ़ रहा है ऐसे, और वो नारियल पकड़ रहा है। और देखो ज़ेब्रा है ना, ज़ेब्रा ऐसे ऐसे घूम रहा है। और हिप्पोपोटेमस पानी में है ना, तरबूज घूम रहा है। और ये देखो ये यहाँ पे बाहर है, यहाँ पे इसको देख रहा है वो। और ये टाइगर है ना, इसकी गाड़ी को धक्का दे रहा है। इसके देखो बंदर टूट गया। बाय। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फिर दूसरा वीडियो मैं आपको फिर बताऊंगा।